और करे सब कोंतु एक्चुअली ये दीटा न किछि वाशिंग मशीन खुआई छी आज्ञा डिफरेंस कोन दिए कहबी कि एटा होची आपनकर नियो सीरीज अच्छा एटा होची सिल्वर सीरीज अच्छा नियो सीरीज टारू आ सिल्वर सीरीज फरक होची आपनकर नियो सीरीज और सिल्वर सीरीज 20 to 25% आपनकर रहउची वाटर सेफ अच्छा 30% रहउची आपनकर एनर्जी सेफ 30% रहउची आपनकर टाइम सेफ अच्छा 60 मिनिट वाट माने गोटे घंटा रे सी आपन को 9 केजी रो कपड़ा सफा करके देई पारि ताले आपण कहउछंती आपनकर नियो सीरीज अपेक्षा सिल्वर सीरीज का बेटर मोर देन बेटर ठीक है थैंक यू